क्या दोस्तों आपके मोबाइल फ़ोन में भी साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है, आवाज़ आपके मोबाइल फ़ोन में नहीं आ रहा है? जब आपको कोई आदमी कॉल करता है, जब आपके मोबाइल पे कॉल आता है, तो उस टाइम आपको रिंग सुनाई नहीं देता है, या फिर दोस्तों जब आप कोई भी वीडियो देखते हो यूट्यूब से, या फिर दोस्तों कहीं से भी कोई भी वीडियो जब आप देखते हो तो उस टाइम भी आपको आवाज़ नहीं आ रहा है। हमारे आज के इस वीडियो को देखें, क्योंकि ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए। इस वीडियो में मैंने इसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताया है। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर से ऑन कर लेना। तो चलिए फिर आज की इस वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। दोस्तों आवाज़ के प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मैं यहाँ पे सिंपली चलूँगा अपने मोबाइल के सेटिंग के ऑप्शन में। सिंपली आपको भी अपने मोबाइल के सेटिंग के ऑप्शन में आना है, और यहाँ पे जैसे जब आप आ जाते हो तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का। सिंपली आप इस साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे, और यहाँ पे ये जो है सिंपली अगर यहाँ पे कम होना इसे, तो इस वाले ऑप्शन को सिंपली आपको यहाँ से फुल कर लेना है। ठीक है, यहाँ से होता है कभी कभी कि आपका ये मीडिया वगैरह जो है यहाँ से कम होता है। और दूसरी बात ये कि यहाँ पे आपको साइलेंस भी चेक कर लेना है कि आपका मोबाइल साइलेंस वगैरह तो नहीं है, इसके वजह से तो कहीं आवाज़ का प्रॉब्लम तो नहीं आ रहा है। ठीक है, और यहाँ से वॉल्यूम का जो बटन है यहाँ पे भी आप इसे अप डाउन करके चेक कर लेना। ठीक है, जैसे कि यहाँ से आप आते हो, यहाँ पे आप अप डाउन करके इसे चेक कर लेना कि यहाँ पे ये जो प्रॉब्लम है ये फुल है कि नहीं, यहाँ पे ये जो साउंड का जो है ये फुल है कि नहीं। जब दोस्तों आपका इतना सब कुछ हो जाता है और उसके बावजूद भी साउंड नहीं आ रहा है, तब दोस्तों आपको क्या करना है, लास्ट में एक सेटिंग करना है। और लास्ट का जो सेटिंग है वो क्या है, सिंपली यहाँ पे आना है, आपको यहाँ पे सर्च करना है डू नॉट डिस्टर्ब। यहाँ पे सिंपली हम टाइप करेंगे डू नॉट डिस्टर्ब। जैसे जब हम इस पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे दोस्तों आपको देखने को मिल जाएगा एक ऑप्शन डू नॉट डिस्टर्ब के नाम से। सिंपली आपका ये ऑन होगा। ठीक है, DND इज ऑन। सिंपली दोस्तों आपको क्या करना है, इसे बंद कर देना है। अब क्या होगा कि जैसे ही जब कोई भी बंदा कॉल करेगा तो फिर उसका जो आवाज़ है आपके मोबाइल में यानी कि रिंगटोन में है वो सुनाई देगा। ये कोई प्रॉब्लम नहीं था, डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन जो है वो ऑन था। ठीक है, जैसे जब आप इतना कर लेते हो तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। अगर मेरा ये वीडियो आपके लिए यूजफुल है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं इसी तरह के एक दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।